तो हेलो दोस्तों, आज हम इधर सेव डालते हैं। कितने पंछी आते हैं देखते हैं। ये सेव लेके आए और इधर डालेंगे। कितने पंछी आते हैं वो हम अभी देखते हैं। कितने खाने आते हैं तो चलो डालते हैं। तो यहाँ पर सेव डाली हुई है। यहाँ पर बहुत सारे पंछी आए थे पर डर के मारे वो भाग जाते थे। अभी वो उधर सामने बहुत सारे पंछी बैठे, वो आने की तैयारी में थे। तो चलो देखते आते हैं कि नहीं।